हाँ जी, अभी आपका स्पाइन का ट्रीटमेंट किया हाँ तो ट्रेडिशनल थेरेपी के इससे हाँ। तो आपको उससे कैसा महसूस हो रहा है? अल्हम्दुलिल्लाह अभी इसी वक्त ही 50 से 60% हाँ फ्री हो गया। और जी 2 वीक से बहुत परेशानी में था मैं। जी। अपॉइंटमेंट लेके डॉक्टर साहब के पास आके अभी 5-10 मिनट्स के अंदर मेरे को 50-60% हाँ, अल्हम्दुलिल्लाह। बैंगलोर में मुझे अपॉइंटमेंट मिला और यहाँ पे करके बहुत बेनिफिट हुआ। थैंक यू।